बनावट लग्न करून फसवणाऱ्या टोळीला चाळीसगाव रोड पोलिसांनी नंदुरबार शहाद्यासह परराज्यातून घेतले ताब्यात धुळे शहरातील लग्नाळू मुलाची व त्याच्या कुटुंबियाची बनावट नवरी व तिच्या बनावट कुटुंबियांनी केलेली फसवणूक चाळीसगाव रोड पोलिसांनी उघडकीस आणत या संपूर्ण रॅकेटचा पर्दाफाश केला आहे या बनावट नवरीसह तिच्या सर्व बनावट कुटुंबियांना देखील चाळीसगाव रोड पोलिसांनी शहादा नंदुरबारसह परराज्यातून अटक केली आहे या कारवाईत एका विधी संघर्षित बालकासह दोन महिला आणि दोन पुरुषांना चाळीसगाव रोड पोलिसांनी ताब्यात घेतलाय लग्नाळू मुलासाठी मुलगी दाखविण्याचा कार्यक्रम एजंटच्या माध्यमातून पानसेमल मध्य प्रदेश येथे गेल्या महिन्यात संपन्न झाला व त्यानंतर मुलाच्या कुटुंबियांना एजंटकडून फोन आला की बघितलेल्या मुलीला आणखी इतर स्थळे आले असून जर आपणच लग्न करावयाचे असेल तर तीन लाख रुपये तात्काळ द्यावे त्यानुसार मुलाच्या कुटुंबियांनी तीन लाख रुपयांची जुळवा जुळव करून संबंधित एजंटला पैसे दिले व त्यानंतर ऑगस्ट रोजी मध्य लग्न देखील संपन्न झाले परंतु त्यानंतर मात्र वराड धुळ्याकडे येत असताना सोनगीर येथे मुलीच्या आईने भूक लागल्याचा बहाणा करत हॉटेलवर थांबण्यास सांगितले व तेथून आधीच उभे असलेल्या दुचाकी धारकांसह मायलेकींनी पोबारा केल्याची घटना उघडकीस आली होती या संदर्भात चाळीसगाव रोड पोलीस ठाण्यात फसवणुकीची तक्रार दाखल झाल्यानंतर चाळीसगाव रोड पोलिसांनी अत्यंत या सर्व बनावट नवरी व तिच्या बनावट कुटुंबियांच्या टोळीचा पर्दाफाश केला आहे ट्वेंटी थर्ड ऑगस्ट को एक चाळीसगाव रोड पोलीस स्टेशन एक तक्रार हुआ है। उसमें एक एक मैरिज एजेंट को कांटेक्ट किया था तो वो मैरिज एजेंट दूसरी मैरिज एजेंट को उसका नाम लिया था उसको कांटेक्ट किया था फिर ये जो मैरिज एजेंट है उसने एक लड़की दिखाने के लिए ये जो हमारा कंप्लेनेंट को मध्य प्रदेश पंसाले गांव है तो वहां पे बुलाया गया था तो वहां पे उसने एक फेक सेटिंग करवाया थी उसने एक तो उसको लड़की भी दिखाई दी उसको मां करके दिखाई थी उसका लड़की का पाई करके एक आदमी को ऐसे पूरा एक फेक सेटअप उसने करके आ, एक मैरिज का इनिशियल जो दिखाने वाला है वो उसने कर दिया फिर उसके बाद उस लोगों ने वापस आ गया शादी फिक्स करवा लिया फिर उसके बाद वो जो एजेंट है उसने तीन लाख रुपए मांग भी किया तो और ये जो आदमी है उसने तीन लाख रुपए उसको पैसा भी वापस पैसे दे दिया फिर उसके बाद उसने शादी के लिए गया था शादी उसको मध्य प्रदेश में वहाँ पे एक मंदिर थे वहाँ पे हो गया फिर उसके बाद वहाँ पे शादी होने के बाद वो जो जब आते आते जब दूल्हे वापस आता ना साखरी में वो जो उसका माँ आनी उसका जो जो लड़की है दोनों वहाँ से भाग गए फिर उसके बाद उसको पता चला ऐसे उसको फतौनू खो गया फिर हमारा पुलिस स्टेशन में आके उसने तकरार दिया फिर उसके बाद हमने इशू को सीरियसली लिया बिकॉज ऐसा इशू सिटी में दो तीन वेला हुआ है तो हमारा ए पी आई चालीसगांव रोड जीवन बोर्ड से उसकी टीम के साथ उसने आठ दिन आ, पूरा एफर्ट्स लिया उसको सी डी आर किया आ, वहाँ पर जाके हमने तो सीसीटीवी देखा बहुत सारे एफर्ट्स लेने के बाद हमने उसमें जो आ, जो मेन लोग हैं उसको हमने पाँच लोगों को अभी आठ लोग आगे किया हमने उसमें हमने पाँच लोगों को अभी काले में ले लिया उसने एक जो उसमें लड़की दिखाई गई है वो माइनर गर्ल है तो उसको हमने नाम हम डिलीवर नहीं कर सकते है बट जो अदर लोग है जो उसका माँ जो बना है उसकी जो घर दिखाया वो घर की मालक है एंड उसका जो बाई है तो ये पूरा फेक सेटअप को हमने चैलिंग रोड पुलिस स्टेशन ने हमने बस्त किया है एंड उसमें और दो तीन लोग हैं हम और अरेस्ट करने की है तो वो लोग भी हम अरेस्ट कर देंगे इसमें हमने एक लाइक जब्त किया है एंड उसने जो कैश दिया हमने बीस हज़ार तक कैश दिया है उसमें जो एक मेन एजेंट है वो अभी तक अरेस्ट नहीं हुआ है वो हो गया तो हमारा और भी अच्छा रिकवरी हो जाएगा तो ये पूरी कार्रवाई के लिए मैं शानी रोड पुलिस स्टेशन स्पे हमारा पी एस ए ले साहब है मैंने उसने बहुत मेहनत किया है हमारा पी एस ए फाजिल साहब ने बहुत मेहनत किया है हमारा ई बी स्टाफ को भी मैं बहुत बहुत अभिनंदन देता हूँ एंड ये पूरा कार्रवाई हमने एस पी सर एंड एडिशनल मार्गदर्शन में किया